हाय फ्रेंड, आज मैं आपको एक बहुत ही बेहतर एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं। इस एप्लीकेशन के द्वारा फ्रेंड आपका कॉलिंग अनुभव और भी बेहतर हो जाएगा। जब भी आपका कॉल आएगा तो आपको बहुत ही मजा आएगा और देखने वालों को भी काफी अच्छा लगेगा। फ्रेंड, इस एप्लीकेशन का यूज करके आप बहुत इंजॉय कर सकते हैं और लोगों को भी दिखा सकते हैं कि देखो हमारे मोबाइल में ऐसा फंक्शन है जो तुम्हारे मोबाइल में नहीं है। इस तरह से फ्रेंड अपना इमेज आप दोस्तों के साथ बना सकते हैं, जिसे देखकर आपको बहुत मजा आएगा। फ्रेंड, आपके मोबाइल में जितनी बार भी कॉल आएगा उतनी बार आपका इमेज बनता चला जाएगा, आपका इमेज बढ़ता चला जाएगा। आपका दोस्त हो, रिश्तेदार हो या आपके आसपास वाले हो, जो कोई आपके कॉलिंग के टाइम आपके पास रहेगा, वह देखकर आपकी तारीफ किए बिना नहीं रह सकेगा और जरूर पूछ लेगा आपसे कि आपने इसे कैसे किया। तो फ्रेंड, वह कौन सा इंटरेस्टिंग टिप्स है वही मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो उसके लिए फ्रेंड हमारे साथ जुड़े रहिए और इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि फ्रेंड मैं इस वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग बातें बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर दें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही सच्ची और अच्छी वीडियो लाता रहता हूं जो आप लोगों के बहुत काम आती है। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो शुरू करते हैं। मेरा नाम है बादल और आप देख रहे हैं टेकदल। तो चलिए फ्रेंड, जल्दी से बढ़ते हैं आगे। आप जान लेते हैं कि कॉल आने से आपका इमेज कैसे बढ़ सकता है और कॉल आने के बाद लोगों को कैसे आप इम्प्रेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं, आप तरह तरह के रिंगटोन सेट करते रहते हैं, हर बार अलग अलग तरह के रिंगटोन सेट करते हैं। लेकिन फ्रेंड, मैं आज कुछ ऐसा बताने वाला हूं जिसके द्वारा आपका जितनी बार भी कॉल आएगा हर बार अलग अलग और इंटरेस्टिंग रिंगटोन बजेगा। तो फ्रेंड, उसे कैसे करना है चलिए जान लेते हैं। तो उसके लिए फ्रेंड सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा, जिसका लिंक फ्रेंड आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से जाके डायरेक्ट फ्रेंड आप उसे इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद जैसे ही उसे ओपन करेंगे, वहां पर कुछ परमिशन आपको देनी पड़ सकती है। सारी परमिशन देने के बाद फ्रेंड जैसे ही एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा। तो सिंपली फ्रेंड, एप्लीकेशन ओपन होने के बाद यहाँ पर बीच वाले ऑप्शन में चले आना है और प्लस वाले सिंबल को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। और फ्रेंड यहाँ पर कुछ भी आप प्लेलिस्ट का नाम रख सकते हैं, जो भी आपको रखना हो वो रख सकते हैं। फ्रेंड यहाँ पर हमने बॉस रख दिया और इसे यस कर दिया। फ्रेंड उसके बाद सिंपली फिर से प्लस वाले सिंबल को सेलेक्ट करना है और ऐड फोल्डर को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड नीचे में देख सकते हैं, सबसे नीचे में सेलेक्ट डायरेक्टरी लिखा हुआ है, इसे सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद फ्रेंड आप देखेंगे आपके मोबाइल में जितने भी गाने होंगे सारे यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर थोड़ी देर फ्रेंड आपको इंतजार करना पड़ सकता है। तो इंतजार करने के बाद आप देखेंगे सारे गाने यहाँ पर आ जाएंगे। तो फ्रेंड जैसा कि देख रहे हैं सारा गाना यहाँ पर हमारा आ रहा है। इस तरह से फ्रेंड सारा गाना हमारा यहाँ पर आ जाएगा। और फ्रेंड सिंपली यहाँ पर उसके बाद बैक चले आना है और उसके बाद पहले वाले ऑप्शन में चले आना है। और फ्रेंड हर बार अलग अलग रिंगटोन सेट करने के लिए यहाँ पर सिंपली कॉल वाले ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है। कॉल वाले ऑप्शन को जब भी ऑन कर देंगे, इसके बाद फ्रेंड आपको जितने बार कॉल आएगा यहाँ पर कुछ परमिशन आपको देना पड़ सकता है। फ्रेंड उसके बाद जितनी बार आपके मोबाइल में कॉल आएगा हर बार अलग अलग रिंगटोन बजेगा, जिसे देखकर कोई भी बाजी कह उठेगा कि आपके मोबाइल में यह कैसे हो रहा है। हर बार कॉल आने के बाद अलग अलग रिंगटोन कैसे बज रहा है। फ्रेंड यहाँ पर इसी तरह से अगर हर SMS के लिए आप अलग अलग टोन सेलेक्ट करना चाहते हैं तो अलग अलग SMS के टोन को सेलेक्ट करने के लिए सिंपली SMS वाले ऑप्शन को भी ऑन कर देना होगा। और फ्रेंड उसी तरह से अलार्म के लिए भी आप चाहते हैं हर बार अलार्म में आपका अलग अलग गाना बजे, अलग अलग टोन बजे, तो उसके लिए आपको यहाँ पर अलार्म को ऑन कर देना होगा। सिंपली फ्रेंड उसके बाद जैसा भी आप कर देंगे उसी का रिंगटोन बजने लगेगा। यहाँ पर सिंपली फ्रेंड हमने कॉल को ऑन कर दिया। इसके बाद फ्रेंड आप देखेंगे आपके मोबाइल में जितनी बार भी कॉल आएगा हर बार अलग अलग रिंगटोन बजेगा, जिसे देखकर और सुनकर हर कोई आपका दीवाना हो जाएगा और आपसे जरूर पूछ बैठेगा, अरे आपने इसे कैसे कर लिया। तो फ्रेंड आज की वीडियो यहीं तक। मुझे उम्मीद है यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। फ्रेंड ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर दें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही सच्ची और अच्छी वीडियो लाता रहता हूँ जो आप लोगों के लिए बहुत यूजफुल होता है। तो फ्रेंड मिलते हैं और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।